नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज की वीडियो में बहुत ही कमाल की ट्रिक लगाया हूँ जो आपके माइंड को बहुत ही तेज रखेगा। टाइपिंग करने में आप कीबोर्ड मास्टर हो जाएंगे अगर टाइपिंग करेंगे तो। चलिए बताने से पहले बोले हमारे चैनल सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजिएगा। ओके, चलिए आइए बताते हैं उस सॉफ्टवेयर के बारे में। पहले अपना नेट कनेक्ट कर लीजिएगा। पहले अपना नेट कनेक्ट कर लीजिए। एक बात और बोलना चाहता हूँ कि अगर आप घर पर बैठे होंगे तो इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। करने के बाद 3 से 4 बार इसे अगर टाइपिंग करते हैं तो आप टाइपिंग मास्टर बन जाएंगे। मेरा बात कम से कम 15 से 20 दिन लगातार कीजिए, नहीं बन गए 100 में 100 कह रहा हूँ, 100% में 100। ओके, चलिए अपने वीडियो की तरफ चलिए। पहले अपना नेट कनेक्ट कीजिए। अपने ब्राउज़र में कोई भी ब्राउज़र ओपन करते हो उसमें चले जाइए। नेट पे जाने के बाद यहाँ पे लिखे गूगल पे TYPING टाइपिंग MAST मास्टर। ओके, एंटर मार दीजिए डाउनलोड लिखकर। यहाँ पे आएगा दूसरे नंबर पे टाइपिंग मास्टर, यहाँ पे आएगा यही है। ओके, इसको आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है क्लिक है। क्लिक कीजिए। डाउन ऑटोमेटिक आपका डाउनलोड देखिए हो गया। देखिए आप अपने डाउनलोड वाले जाइए। देखिए मेरा कंप्लीट होने वाला है। तो इन फोल्डर में मैं गया। जाने के बाद यहाँ पर मैंने क्लिक किया। ऐसे ही अपना दिमाग को, माइंड को तेज कर सकते हैं। अगर दिन में 4 से या 5 बार टाइपिंग करेंगे तो टाइपिंग हो जाएगा। मैंने इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ, यस कीजिए। देखिए आपके पास ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इंग्लिश कर दिए ओके। आप हिंदी चाहते हैं हिंदी, देखिए टाइपिंग मास्टर 10 फ्री। देखिए ये चालू होने वाला है। नेक्स्ट कीजिए। आई एक्सेप्ट द एग्रीमेंट पे क्लिक कीजिए। नेक्स्ट कीजिए। नेक्स्ट इंस्टॉल कीजिए। देखिए ये सी में प्रिपेयर हो रहा है। डिस्क सी में ऐसे माइंड को तेज कर सकते हैं। सी में प्रिपेयरिंग हो रहा है इंस्टॉल होने में। जो इंस्टॉल किया मैंने इंस्टॉल कर रहा हूँ, मैं भी ऐसे ही करूँगा। आपको ये वीडियो कैसा लगे, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ओके, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद आप सभी को जो मेरा वीडियो देखा है। देखिए मैं इंस्टॉल हो गया, फिनिश।